हेलो एवरीवन, मैं आपका अपना दोस्त पारस शर्मा। जैसे कि अभी आप ये आर्ट वर्क देख रहे हैं ऊपर, ये एक एक्रेलिक पेंट से बना हुआ वर्क है और इसके अंदर जो टेक्निक यूज हुई है वो इंस्पायर्ड है अजंता की पेंटिंग से। अजंता आर्ट वर्क इज़ वेरी फेमस इन ऑल ओवर वर्ल्ड बिकॉज उसके अंदर हम लेयर बाय लेयर जो फ्रेस्को का काम है वो देख पाते हैं। तो ये वहाँ से इंस्पिरेशन लेके अपनी इस एक्रेलिक पेंटिंग में हमने वही चीज़ यूज़ करी है। तो आप देख सकते हैं इसमें डिटेलिंग और जो भी कलर मर्जिंग है वो लेयर बाय लेयर मैंने चढ़ाई है। आफ्टर दिस स्पीड पेंट, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इसके बाद मैं इसकी एक फुल डिटेल्ड वीडियो डालूंगा जिसमें मैं एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे ये काम हुआ है। थैंक यू।